إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آدم کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر آج پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. آج کی اس نشست میں آپ سب کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلی گفتگو آپ نے اس میں کافی دلچسپی کا مظاہرہ کیا. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آگے کی جو نشستیں اور آگے کے جو ایپیسوڈس ہوں گے انشاءاللہ آپ اس میں بھی ہمارا ساتھ دیں گے. آج ہم ایک نیا موضوع لے کر آپ کے سامنے آئے ہیں, خواتین کے شکوے. لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کی شکایتیں لوگوں تک پہنچاؤں, میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے اسلاف نے ماضی میں اپنے خواتین کو جو تربیت دی اور ان کی تربیت کی وجہ سے ماضی میں قرون اولیٰ کی خواتین نے, چاہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات ہو یا اس کے بعد صحابہ کرام کے زمانے کی بات ہو یا تابعین اور تبع تابعین کے زمانے کی بات ہو, اگر آپ دیکھیں گے تو خواتین نے اپنا کردار نبھایا ہے. کبھی ماں کی حیثیت سے اپنے فرض منصبی کو پہچانا اور اس کو نبھایا ہے, کبھی بیوی بن کر اپنے شوہر کے دکھ درد میں شریک ہوئی ہیں, کبھی بیٹی بن کر اپنے سرپرستوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنی ہے, کبھی بہن بن کر بھی سماج سدھار میں حصہ لیا ہے. اگر آج کے زمانے کی خواتین بھی یہ عہد کر لیں کہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو نبھانا ہے, چاہے وہ بچوں کی تربیت کو لے کر ہو, چاہے وہ گھر کو بنانے اور سنوارنے کا معاملہ ہو, چاہے وہ معاشرے اور سماج کی اصلاح ہو, تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ ایک انقلاب آئے گا, ہمارے سماج میں ایک تبدیلی آئے گی اور ہمارے گھر اور گھر کے افراد خوش و خرم زندگی گزارتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن تمام تر یہ کہ ماں اپنا کردار نبھا رہی ہے, بیٹی اپنے کردار کو نبھا رہی ہے, بہن اپنا رول پلے کر رہی ہے, بیوی کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ میں اپنے حدود میں رہتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو نبھا رہی ہوں. کبھی کبھار سماج میں ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں کہ خواتین شکایتیں کرتی ہیں. کیا شکایتیں؟ کہ ہم کچھ کرنا تو چاہتے ہیں لیکن ہم مجبور ہیں, اس لیے کہ ہم کسی کی بیٹی ہیں, ہمارے ذمہ دار ہمارے والد ہیں, جو وہ کہتے ہیں وہ ہم کرتے ہیں, اس لیے کہ ہمارا راشن, ہماری خوراک, ہمارے دوا علاج, ہماری تعلیم اور تمام اخراجات کے ذمہ دار تو وہی ہیں, اسلام نے ان کو قوام بنایا ہے. اسی طرح کبھی بیویوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ہم تو شوہر کے ماتحت ہیں, ہمارے شوہر جیسا چاہتے ہیں ویسا ہمیں کرنا پڑتا ہے. حالانکہ بعض دفعہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی نیک کام کریں لیکن اس میں رکاوٹ آ جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شوہر کی مرضی نہیں, شوہر اس کے خلاف چاہتے ہیں, شوہر ہم سے کچھ اور کرانا چاہتے ہیں. ایسی بھی بعض شکایتیں آئی ہیں کہ بعض دفعہ ہم برائیوں سے بچنا چاہتے لیکن
हमें अपने सरपरस्तों की वजह से उन गुनाहों तक को अंजाम देना पड़ता है जो अल्लाह की निगाह में बुराई हैं, गुनाह हैं, बाइसे सज़ा हैं। बहनों को शिकवा है कि हमारे सरपरस्त तो हमारे भाई हैं, अब जब भाई लोग हमारी तमाम जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं तो हमें वही करना पड़ता है जो भाई चाहते हैं। इसलिए कभी कभार हम बाज़ नेक कामों की चाहत भी हमें होती है, बाज़ नेक काम हम खुद करना चाहते हैं लेकिन हमारे सामने हमारे भाई आ जाते हैं, उनकी मर्ज़ी कुछ और होती है और हम मजबूर हो जाते हैं, वो नेक काम नहीं कर पाते। या कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमें इन्हीं भाइयों की वजह से, इन्हीं सरपरस्तों की वजह से, उनकी माताहती में रहने की वजह से हमको गुनाह का काम तक करना पड़ता है। नाज़रीन, क्या ख्याल है आपका? ख्वातीन, मैं आपसे भी पूछना चाहता हूँ, क्या ये शिकवे, ये शिकायतें इनकी हकीकत है? क्या समाज में यकीनन ऐसा हो रहा है? अगर आप सर्वे करेंगे, जायज़ा लेंगे तो यकीनन हमारे समाज और मुआशरे में यक्का दुक्का ऐसे वाक़यात रोनमा होते रहते हैं कि सरपरस्त, चाहे वो बाप हों, चाहे वो शौहर हों, चाहे वो भाई हों, कभी कभार उनके अंदर दुनिया परस्ती जब ज़्यादा रहती है या वो अपने आप को मॉडर्न समझते हैं तो घर की ख़वातीन कितनी ही दीनदार क्यों ना हों, बसा औक़ात ये बेचारियाँ उन सरपरस्तों की नज़र हो जाती हैं और न चाहते हुए भी उनको वो काम करने पड़ते हैं जो उनके सरपरस्त चाहते हैं। बेटी है, एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ, बेटी को आपने पढ़ाया, मैट्रिक कराया, एसएससी और एचएससी उसने पास किया, अब उसे शऊर है, वो समझ बूझ रखती है, वो चाहती है कि इल्मे दीन हासिल करे, वो आलिमा बनना चाहती है, उसे फाजिला बनने का शौक़ है, वो समाज की खिदमत करना चाहती है, वो अपनी बहनों को समझाना चाहती है, समाज सुधार में हिस्सा लेना चाहती है, लेकिन मालदार बाप है, उसका कहना है कि नहीं बेटी, तुम इतनी ज़हीन हो, इतनी इंटेलिजेंट हो, तुम अगर इंजीनियर बनो तो मेरा नाम रोशन कर सकती हो, तुम अगर आर्किटेक्ट बनो लोग तुम्हारे साथ मेरा नाम भी लेंगे। वो बेचारी जो आलिमा बनना चाहती थी, फाजिला बनना चाहती थी, दीन की खिदमत करना चाहती थी, बाप ने अपनी मर्ज़ी से उसको इंजीनियरिंग के लिए दाखिला दिला दिया, उसको MBA के लिए कॉलेज में एडमिशन दिला दिया। क्यों? इसलिए कि दौलत और पैसे की रेल पेल है, कोई कमी नहीं, डोनेशन कितना चाहिए हम लेकर हाजिर हैं। आपकी वजह से शिकायतें ख्वातीन की ज़बान पर हैं, इसलिए आपको भी सोचना होगा कि कहीं आपके दौलत का इस्तेमाल गलत अंदाज में तो नहीं हो रहा है, आप इन बेटियों का हक़ तालीम तो नहीं मार रहे, ऐसा तो नहीं कि उनको दीनदारी के बाउंड्री से निकाल कर बेदीनी के माहौल में आप भेज रहे हैं। काश आप उसको एक अच्छे इस्लामी इदारे में एडमिशन दिलाते, फीस पे करते तो वो आपके लिए सदक़े जारिया होती और उसकी ज़बान पर ये शिकायत ना होती कि मैं तो अपने बाप की सरपरस्ती में हूँ, मुझे मजबूर होकर के इंजीनियरिंग करनी पड़ रही है, मुझे मजबूर होकर के MBA करना पड़ रहा है। इसलिए हमारे घर के नौजवानों को, सरपरस्तों को, ज़िम्मेदारों को इस ताल्लुक़ से सोचना चाहिए कि उनसे कहाँ कहाँ कोताहियाँ हो रही हैं, ऐसा तो नहीं किसी बेटी का हक मारा जा रहा है। अगर आपको वाकई बनाना है, आप अपनी बेटी को टीचर बनाइए, इससे अच्छा प्रोफेशन और क्या हो सकता है किसी खातून के लिए कि वो पढ़ करके टीचर बने, किसी गर्ल्स कॉलेज में, किसी गर्ल्स स्कूल में जा करके अपना फरीज़ा निभाए, जहाँ पर मर्दों का इख्तलात नहीं बल्कि ख्वातीन के बीच रहकर वो टीचिंग कर रही है, वो अपने तालिबात को, अपनी स्टूडेंट्स को पढ़ा रही है, इंशाल्लाह ये भी सत्य जारिया होगा। इसी तरह कभी ऐसा भी होता है कि इस बेटी की शादी है, बेटी पढ़ी लिखी है, बेटी दीनदार है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको दीनदारी अता फरमा दी, लेकिन बाप ज़रा सा मॉडर्न है, बाप में वो दीनदारी नहीं, बाप नमाज का पाबंद नहीं है, बाप के पास माल और जायदाद है, इसलिए वो अपने जैसा कोई फासिक व फाजिर लेकिन मालदार रिश्ते की तलाश में है। तो क्या होता है, आइए हम उसी दिलचस्प बात को आगे बढ़ाते हैं कि किस तरह ख्वातीन कभी कभार अपने सरपरस्तों की नज़र हो जाती हैं और चाहते हुए भी
वो बाज़ नेक काम नहीं कर पाती, या ना चाहते हुए भी उनको बाज़ गुनाह और बुराई के काम करने पड़ते हैं, इस्लाम जिसको पसंद नहीं करता। जैसे मैं आपको बता रहा था कि बेटी पढ़ी लिखी है, दीनदार है, शादी के लिए रिश्ता ढूंढा जा रहा है, लेकिन बाप का मिजाज कुछ ऐसा है कि उसमें दीनदारी नहीं है, वो नमाज रोज़े का पाबंद नहीं है, लेकिन बिजनेसमैन है, लेकिन उसके पास पैसे हैं, तो वो अपने ही तरह किसी फासिक और फाजिर को ढूंढ रहा है, किसी मालदार को तलाश कर रहा है और उसे मिल जाता है। अरे भाई, वो फलां साहब इतने बड़े बिजनेसमैन, इतने बड़े एक्सपोर्टर, उनका लड़का, हालांकि पता चलता है कि वो अध पका और अध जला है, न दीन में मुकम्मल है न दुनिया में मुकम्मल, चेहरे मोहरे तक से नहीं लगता कि वो मुसलमान भी है। अपनी बेटी का हाथ उस मालदार लड़के को दे दिया जाता है। बेटी ने इल्मे दीन हासिल किया था, उसकी मर्जी थी कि कोई दीनदार लड़का मिलता, मेरा शौहर कोई आलिम व फाजिल होता, मेरा शौहर कोई बी और एम ए किया हुआ इस्लामिक स्टडीज़ का टीचर होता, कोई दीनदार होता, कोई नमाजी होता, कोई परहेजगार होता, जिसकी निगरानी में हमारे बच्चों की, आने वाली नस्ल की परवरिश होती। लेकिन नहीं, बाप के भेंट चढ़ गई वो बेटी और उसकी तमन्नाएं खाक में मिल गईं। क्यों? इसलिए कि वो बाप की सरपरस्ती में। ये शिकवे कभी कभार यकीनन बजा हैं और ये हकीकत है जो हम ज़मीनी सतह पर देख रहे हैं कि ऐसा हो रहा है। शादी हो जाती है, घर आती है ये खातून, अब शौहर की माताती में, वो घर में रहकर घर को संवारना और बनाना चाहती है, लेकिन शौहर का कहना है, अरे तुम पढ़ी लिखी हो, तुम्हारे बाप ने तो MBA कराया है, तुम अच्छी जॉब कर सकती हो, मैं तुम्हारे लिए ढूंढ रहा हूँ। दूसरे दिन खबर आती है, बेगम मैं गया था, फलां फॉरेन कंपनी है, बहुत अच्छी जॉब है, अच्छी सैलरी है, अगर तुम भी मेरा साथ दो हमारी लाइफ स्टाइल चेंज हो जाएगी, हम खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजारेंगे और एक साहिब हैसियत इंसान कहे जाएंगे। अरे भाई, हमको तो घर की जिम्मेदारी इस्लाम ने दी है, कुरान ने कहा है, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, कि तुम अपने घरों में रहो, इसे लाजिम पकड़ो ज़माने जाहिलियत की तरह, अपना बनाओ सिगार करके घूमती मत फिरो, अपने जेब व जीनत का इजहार दूसरों के लिए मत करो जैसा ज़माने जाहिलियत में ख़वातीन किया करती थी। शौहर सुनते हैं, अरे लेकिन ज़माने का तकाजा है ना, इतना सब कुछ पढ़ लिख कर तुम घर में बैठी रहो, अच्छा नहीं लगता, तुम्हारे लिए कॉल सेंटर में भी जॉब है, तुम मॉल में, शॉपिंग सेंटर में, किसी अच्छी दुकान और शॉप पर काम कर सकती हो, अच्छे खासे पैसे कमा सकती हो और आखिर खूबसूरत भी तो हो। ये उस मॉडर्न शौहर के जुमले हैं। आखिर वो कन्विंस करने में कामयाब हो जाता है, बीवी तैयार हो जाती है कि अच्छा ठीक है, आपकी मर्जी है तो करती हूँ। नाज़रीन किराम, क्या आपने कभी महसूस किया है इसके नताइज क्या हैं? ये जो मजबूर किया जाता है उन्हें, आखिर इसका रिज़ल्ट क्या आएगा? एक तरफ तो उनकी शिकायतें हम समाज को सुनाने पर मजबूर हैं कि यकीनन आपने मौका दिया है उस खातून को शिकायत करने का। आइए मैं आपको एक वाकया सुनाऊँ। ये शॉपिंग सेंटर्स, ये मॉल्स, ये फॉरेन कंपनियाँ और ये जॉब्स जहाँ पर मर्द व ज़न का इख्तलात होता है, औरत और मर्द मिलजुल कर काम करते हैं, बेहिजाबी होती है और यानी और नंगापन होता है, एक दूसरे से लोग बेतकल्लुफ़ हो जाते हैं और किसी किस्म का कोई डिवाइडर, कोई पर्दा नहीं होता, ऐसे माहौल में किसी खातून के साथ क्या होता है? मैं दिल्ली का एक वाक़या आपको सुनाऊँ। दिल्ली से एक कॉल आती है, एक मुस्लिम नौजवान एक कंपनी में काम कर रहा था, वो फ़ोन करता है, मौलाना मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। कीजिए। सवाल मेरा ऐसा है जिसे करते हुए मुझे शर्म आती है। ठीक है भाई, दीन में शर्म की क्या बात है, पूछिए। मौलाना मेरा सवाल ये है कि मैं कंपनी में काम कर रहा था जहाँ पर एक खातून भी काम कर रही थी, वो कुछ दिनों के बाद मुझे झांसा देने लगी, मुझे अपने फेवर में करने लगी, मुझे अपनी तरफ दावत देने लगी, दावत गुनाह, लेकिन मैं इनकार करता रहा, मैं उसके साथ खलवत नशीनी से भागता रहा। आखिर उसने मेरे घर का एड्रेस पता किया, शादीशुदा है वो खातून, कलीग है हमारी, हमारी कंपनी में काम कर रही है, वो शौहर वाली है, लेकिन बस वो मेरे पीछे पड़ गई, मैं इनकार करता रहा,
और बचता रहा। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मैं अपने घर में हूँ, ये लेडी जो मेरी कलीग थी ऑफिस से निकलकर मेरे घर आती है। इत्तेफाक से मैं घर में तन्हा हूँ, अकेलापन है। ऐसे में उसने मुझे दावत गुनाह दिया मेरे घर आकर के, इसलिए कि वो मुझे ऑफिस के ज़रिए से पहचानती थी, मेरी कलीग बन गई थी। हालांकि वो शौहर वाली थी, पर मेरे घर आती है, मुझे दावत गुनाह देती है, शैतान के वसवसे में आकर मुझसे गुनाह हो जाता है। मौलाना बताइए, तौबा कैसे की जाए? मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ मेरी माफ़ी है? नाज़रीन किराम, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि उस खातून के साथ जो शादीशुदा थी, उस खातून के साथ जो शौहर वाली थी, आखिर ये जुर्म क्यों हुआ? आखिर ये नौजवान जो तमाम तर दावत के बावजूद अपने आप को बचाता रहा, वह गुनाह में क्यों मुलव्वस और लतपत हो गया? इसीलिए ना कि आपने अपनी बीवी को ऑफिस की जीनत बना दिया, आपने अपनी बीवी को मजबूर करके उसे जॉब करने पर मजबूर कर दिया, ऐसी जगह पर, ऐसी जगह पर जहां औरत और मर्द का इख्तलात है, ऐसी जगह पर जहां औरत और मर्द बेतकल्लुफ़ है, ऐसी जगह पर जहां औरत और मर्द के दरमियान कोई पर्दा हायल ही नहीं है। ज़रा बताइए, क्या ये गुनाह के अड्डे नहीं हैं? हमें ज़रा गौर करना होगा, हमें अपनी सोसाइटी पर नज़र रखनी होगी, हमें अपने घरों की इज्जत आबरू को बचाना होगा। ये औरतें अगर घर में रहकर आपके घर को संवारना चाहती हैं, आपके घर को बचाना चाहती हैं, आपके बच्चों की तरबियत करना चाहती हैं, अल्लाह के वास्ते नौजवानों, इन पर ज़बरदस्ती मत करो, ज़ोर व ज़बरदस्ती की बुनियाद पर इनको जॉब करने पर आमादा मत करो, वरना सुन लो, तुम सरपरस्त और निगरान हो, तुम पर डबल जुर्म होगा, तुम दोहरे गुनाह के मुजरिम ठहराए जाओगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ तुम्हारी बाज़पुरस होगी। इसलिए इस ताल्लुक से नाज़रीन किराम आपको सोचना होगा, और इसलिए भी ताकि ख़वातीन को शिकायतें ना हो, उनको शिकायतों का मौका ना मिले कि मैं तो मजबूर हूँ, क्या करूँ, देखो मैं जॉब नहीं करना चाहती थी लेकिन मेरे शौहर ने भेज दिया, देखो मैं फ़लाँ नौजवान से शादी नहीं करना चाहती थी, बेदीन है वो, उसके यहाँ नमाज नहीं, रोज़े नहीं, दाढ़ी नहीं, उसके यहाँ कोई इस्लामी शियार नहीं, उसका पासो लिहाज नहीं, लेकिन मुझे उसके हाथ में दे दिया गया, मुझे उसके साथ बांध दिया गया। नाज़रीन किराम, लम्हे फिक्रिया है, हमें इस ताल्लुक़ से सोचना चाहिए। ऐसे ही कभी ये भी होता है कि एक खातून पर्दा करना चाहती है, हिजाब और निकाब की अहमियत को जानती है, लेकिन शौहर है, अरे भाई हमें शादी में जाना है, मेरे दोस्त का कार्ड आया है, उसकी शादी है, अच्छा ठीक है चलती हूँ। बेचारी निकाब पहन रही है, हिजाब पहन रही है, अरे हिजाब, पर्दा, शादी में जा रहे हैं ना हम लोग, तो क्या हुआ भाई, सबके जोड़े काबिले दीद होते हैं, ऐसे में तुम हिजाब पहन के जाओगे? अरे उस हम्माम में तो आज सभी नंगे, मैं भी तो तुम्हारे लिए एक कीमती सूट लेकर आया हूँ, आखिर ये 5,000 का सूट इसीलिए है कि इसके ऊपर तुम पर्दा डालो, हिजाब पहनो, निकाब पहन करके चलो, फ़ायदा क्या होगा, अपने मॉडर्न ड्रेस में चलो, आखिर ये खूबसूरत लिबास, इसकी भी तो कोई कीमत है। वो बेचारी निकाल देती है, वो अपने आप को मजबूर समझ रही है, हिजाब और निकाब करने के लिए उसमें हिम्मत नहीं रह जाती, नाराज़ हो जाएंगे, पिटाई भी कर सकते हैं, क्या करूँगी मैं, ये सिचुएशन हो जाती है, लेकर के जाते हैं, बेहिजाब होकर के ये खातून उस मकाम पर जाती है जहाँ पर मर्द व ज़न का इख्तलात। आज हमारे मुसलमानों की शादियाँ किस अंदाज में हो रही हैं, वही हॉल जिसे शादी हॉल कहा जाता है, एक ही टेबल पर बैठकर मर्द और गैर महरम औरतें बैठकर के खाना खा रही हैं, एक दूसरे का दीदार हो रहा है, एक दूसरे से मजाक और हंसी की बातें हो रही हैं, कोई पर्दा, कोई डिवाइडर हायल ही नहीं, क्या है ये, इस्लाम वालों की मजलिस है? नहीं, ऐसी शादी में मेरी अपनी राय तो ये है कि जाना नहीं चाहिए, अवॉइड करना चाहिए जहाँ पर मर्द व ज़न का इख्तलात हो और लोग बिल्कुल मखलूत होकर के एक दूसरे के बगल में बैठकर मर्द व ज़न खाना खाएं, बातें करें, एक दूसरे के फ़ोटोज़ लें। अल्लाह की कसम, इन शादियों में जाना गैर इस्लामी है। अब अगर आप गए भी तो आपने दूसरा जुर्म ये किया कि आपने अपनी बीवी को भी बेहिजाब करके
जाने पर मजबूर कर दिया और बेचारी गई। ज़रा बताओ इसका गुनाह किस पर होगा, इसका गुनाह मेरे भाइयों किस पर होगा? नौजवानों आपने कभी सोचा है, आपने कभी गौर किया है? इसलिए आप इस ताल्लुक़ से अपनी आँखें खोलो, समाज और सोसाइटी का जायज़ा लो, कैसे कैसे वाक़यात रोनमा हो रहे हैं, और अल्लाह के वास्ते इन ख़वातीन को जो आपके अंडर में अल्लाह की अमानत हैं, आप इनका हक दो, चाहे वो तालीम का हक हो, चाहे वो समाजी हक हो, चाहे वो माशी हक हो। जो हदूद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सेट किए हैं उन हदूद में उन्हें रखिए, और उनके हदूद वो घर है, घर की चार दीवारी है, और इसी बाउंड्री में रहकर उन्हें अपने बच्चों की तरबियत करनी है। तो उन्हें मजबूर करके गैर इस्लामी कामों के करने पर आमादा मत करो, वरना सुन लो डबल जुर्म है ये, अल्लाह रब्बुल आलमीन नहीं छोड़ेगा, आपको ज़रूर अपने इन कामों का जवाब और हिसाब देना होगा। नाज़रीन किराम, क्या ख़वातीन की ये शिकायतें बजा हैं, हकीकत हैं? यकीनन हमें तस्लीम करना होगा, हमें मानना होगा कि यक्का दुक्का ऐसे वाक़यात पेश आ रहे हैं। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि ये शिकायतें ख़त्म हों, और मुसलमान होने के नाते हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इन ख़वातीन को उनका हक दें, उनका तालीमी हक दें, उनका समाजी हक दें, उनका माशी हक दें। जो इस्लाम ने हदूद उनके लिए सेट किए हैं उस हदूद में उनको रखें, और उनके हदूद कुरान करीम ने बताते हुए कहा, वَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, अपने घरों में रहो, उसे बनाओ, उसे संवारो, अपने बच्चों की तरबियत करो। लेकिन क्या हमेशा ख़वातीन की ये बातें कि हम मजबूर हैं तस्लीम कर ली जाएंगी, अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल गर्दानी जाएंगी? मैं बताऊंगा अगले एपिसोड में, वक्त हो गया है, इसलिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन दरख्वास्त करता हूँ कि ये दिलचस्प गुफ्तगू आपके बगैर नहीं हो सकती, इसलिए आप अगले एपिसोड में हमारा साथ फिर दीजिएगा, ताकि मैं ये मज़ेदार गुफ्तगू जो इस्लाह मुआशरा के ताल्लुक से है, बतौर ख़ास ख़वातीन से मुतालिक है, मैं आपको बताऊँ। इजाज़त दीजिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।